देख ले मेरे दोस्त, बकरियां मैं आपको ना बड़े पेट वाली, बड़े हमाने वाली, बिल्कुल तैयार बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहा हूँ। स्पेशल बकरियां मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। आप देख रहे ना, ये होते हैं स्पेशल बकरियां, बिल्कुल तैयार, प्रेग्नेंट और तैयार बकरियां बच्चे देने के लिए बिल्कुल करीब अल्हम्दुलिल्लाह। आपके सामने आप इनके हमाने देख रहे हैं। ये बकरी को पहचान कर लें, बकरियों की पहचान यहाँ से कंफर्म पता चल जाता है। हाँ ठीक है यार, यह प्रेग्नेंट कितना टाइम किए हैं और कितने बच्चे दे सकते हैं। ये ज़्यादा से ज़्यादा 3-4 बच्चे आराम से भी दे सकती हैं। अच्छा मेरे दोस्त, मैं ना आज आपको ना बड़ी ज़बरदस्त जो फ़ायदेमंद और गोर्स होती है ना, मैं आज आपको वो दिखा रहा हूँ। काफ़ी लोग आपको सही तरह से गाइड नहीं करते, इन्फॉर्मेशन मालूमात आपको नहीं देते, और कौन से ज़्यादा फ़ायदेमंद और बकरियाँ होते हैं जो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे दें और फार्मिंग के लिए बहुत मजबूत होती है। आज इसके टॉपिक से बात करेंगे। मेरे भी वीडियो मुकम्मल देखते रहें, मेरे भी वीडियो को स्किप ना करें, क्योंकि अगर आप वीडियो को स्किप कर लेते हैं फिर आपको सही तरह से पता नहीं चलता फार्मिंग के लिए कौन सी बकरियाँ ज़बरदस्त हैं, कौन सी बकरियाँ हमें ख़रीदनी चाहिए, किस नस्ल की बकरियाँ फ़ायदेमंद होती हैं, और कौन सी बकरी जो साल में 2 बार बच्चे देती है और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे देती है। इस हवाले से मैं आपको सारी बात आपको समझाता हूँ, गाइड करता हूँ, मेरे भी इन्फॉर्मेशन आपको मालूमात सही तरह से आपको समझाऊँ, ताकि आपका मेरा सौदा होने से पहले, बकरियाँ ख़रीदने से पहले एक आपको ना पता होना चाहिए। लेकिन दूसरी बात, जो पाकिस्तान की जहाँ भी मार्केट है ना, आज आपको ना उससे कई गुना मार्केट से आपको रेट नीचे मिलेगा। एक तो रेट नीचे मिलेगा, दूसरा बात ये आपको कार्गो फ्री मिलेगी, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह बहुत लोग ऐसे मार्केट वाले लोग हैं जो कहीं से बकरियां लेके आगे देते हैं, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हम कर रहे हैं विरासत से काम। जो बंदा विरासत से काम करता है ना, वो रेट एक मुनासिब देता है, दूसरी बात उनकी कार्गो फ्री होती है। मेरे भाई देखें, अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे अपने जानवर के ब्रीड है। कौन सा हमने इनके ऊपर पैसा भरा हुआ है, कौन सा हमने ये बकरियाँ खरीदी हैं। बहुत बड़ी लाट अल्हम्दुलिल्लाह कमोरे पटेली बकरियाँ, गलमोरी बकरियाँ और गुलाबी बकरियाँ, शेरा प्रिंट में बकरियाँ, कम अज़ कम इसमें 3 to 4 नस्लें हैं। आज मैं आपको वो बकरियां आपको दिखा रहा हूँ जो बिल्कुल बच्चे देने के करीब होती है ना, वो बकरियां आपको दिखा रहा हूँ जो जल्द आप फ़ायदा इन बकरियों से ले सकते हैं। इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। वीडियो आप शुरू से रखना, आप एंड तक आप देखते हैं। अगर आप मुनासिब पैसों में और फार्मिंग करना चाहते हैं, ज़्यादा कमाई करना चाहते हैं ना, वो ये बकरियाँ आपके लिए बहुत बेस्ट है। आप इनके लिए पूरी मालूमात लें, आप इनकी पूरी इन्फॉर्मेशन लें, बिल्कुल करीब बच्चे देने के लिए, बिल्कुल करीब मेरे दोस्त, तैयार, गारंटी और जिम्मेवारी के साथ आपको मैं बताऊंगा। मेरे भी आप इनको बकरियों से कैसे चेक करवाते हैं। अगर आप बकरी को चेक करवाना चाहते हैं ना, डॉक्टर साथ लेके आना। डॉक्टर साथ नहीं लेके आएंगे ना, कोई मसला नहीं है। मैं आपको यहाँ से अपनी तरफों डॉक्टर से, शहर से लेके आप खुद यहाँ से चेक करवाते हैं। डॉक्टर को पता चल गया ये बकरियाँ गब्बन है या नहीं है। एक तो ये वाला बकरा शेरा प्रिंट में, दूसरा बकरा वो सामने वो देख रहे होंगे ना, वो पीछे खड़ा हुआ वो वाला बकरा मेरे दोस्त वो खड़ा हुआ है, वो देख रहे हैं। ये 2 बकरे और एक बाकायदा कितनी बकरियां, 40 बकरियां, 2 बकरे। आपको रेट बड़ा मुनासिब अल्हम्दुलिल्लाह मिलने लगा है, मार्केट से कई गुना ज़्यादा कम। लेकिन इन बकरियों से फ़ायदे क्या हैं? कि फ़ायदे ये हैं, साल में 2 बार बच्चे देती है, वो भी बच्चे देती है दूसरों बकरियों से बहुत जल्द और जलते बच्चे दे सकती हैं। अगर आप थोड़े पैसे लगा के ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हैं, आप माहाना कितना कमा सकते हैं, सालाना कितना कमा सकते हैं, आज इस टॉपिक पर मैं आपको बताऊंगा। इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। बहुत लोग ऐसे मार्केट के अंदर बैठे हुए हैं जो आपको रेट ज़्यादा देते हैं। अपना पैसा ज़ाय ना करें। अगर आप मुनासिब कीमत में आप सस्ती बकरियां लेना चाहते हैं, सीधा डेरा गाजी खान में आप आ जाएँ। बहुत ज़बरदस्त मैंने आपको बड़ी लाट अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको दिखा दिए। इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। वीडियो शुरू से रखना, आप एंड तक आप देखते रहे। मेरे भी आपको मैं इनके रेट वगैरह भी बताऊंगा, मुंह से क्या है, कितना टाइम की गब्बान है, एक एक बात मैं आज आपको ना तफसीलन आपको समझाना चाहता हूं, ताकि मेरे दोस्त आप धोखे फ्रॉड से बच सकें। आप आगे ना जिम्मेवारी गारंटी के साथ आप बकरियां यहां से ले सकें। मैं आपको बाकायदा बाइक कैमरे से भी आपको दिखाता हूँ, आपको इंशाल्लाह मज़ा आएगा। देख ले मेरे दोस्त, बकरियाँ मैं आपको ना बड़े पेट वाली, बड़े हमाने वाली, बिल्कुल तैयार बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहा हूँ। स्पेशल बकरियां मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। आप देख रहे हैं ना, ये होते हैं स्पेशल बकरियां, बिल्कुल तैयार, प्रेग्नेंट और तैयार बकरियां बच्चे देने के लिए बिल्कुल करीब अल्हम्दुलिल्लाह। आपके सामने आप इनके हमाने देख रहे हैं। ये बकरी को पहचान कर लें, बकरियों की पहचान यहाँ से
कंफर्म पता चल जाता है। हाँ ठीक है यार, यह प्रेगनेंट कितना टाइम किए हैं और कितने बच्चे दे सकते हैं। ये ज़्यादा से ज़्यादा 3-4 बच्चे आराम से भी दे सकती हैं। अगर 3 तो 4 बच्चे देने वाली बकरियां आप मार्केट से आप सस्ती बकरियां अगर लेना चाहते हैं ना, दिए हुए नंबर पर रब्ता करें, आप बड़े मुनासिब कीमत में आप बकरियां लेके जाएं। बहुत गोट फार्म वाले, बहुत मार्केट वाले मुझसे खफा होते हैं, कहते हैं यार यूसुफ भाई आप पैसा कमाएं, आप ज़्यादा रेट लगाएं, क्योंकि हमने किसी से बकरियां खरीदती होती हैं, ख़रीद के हम आगे सेल करते हैं, फिर हमारी बकरियों के लोग इतराज़ करते हैं। वो कहते हैं यार बिस्मिल्लाह गोट फार्म वाले ये रेट दे रहे हैं, आप इतना रेट दे रहे हैं। यार अगर मैं रेट सस्ता देता हूँ ना अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मेरी अपनी ज़ाती बकरियाँ हैं, मैं विरासत से काम कर रहा हूँ, इसलिए मैं सस्ती बकरियाँ देता हूँ ताकि मेरे दोस्त धोखे फ्रॉड से बच सकें, पैसा वो ज़ाय ना कर सकें। यहाँ के मैं आपको ओरिजिनल रेट आपको दे रहा हूँ, आपको लोग बताते नहीं है डेरा का दिखा के ओरिजिनल रेट क्या है। आपको कुछ बकरियां नपवा के भी मेरे दोस्त आपको दिखाता हूँ ताकि मेरे दोस्त आपको सही तरह से पहचान हो सके। ये बकरी के पेट देख ले, बिल्कुल तैयार, बच्चे देने के करीब है मेरे दोस्त। यही बकरियां अगर आप खुद सोचे आपके सामने और एक हफ्ते के अंदर अंदर ये बच्चे देती है ना, एक बकरी खरीदते हैं वो तुम्हारे पास 3 तो 4 जानवर हो जाएंगे, 3 तो 4। आप ये देख लें, दूध के लिहाज से बिल्कुल काफ़ी अच्छी बकरी है। इनका एक टाइम का 2 तो 2.5 लीटर दूध निकालते हैं बच्चों को पिला के। आप इनके हमारे चेक कर लें, ऐसी तैयार बकरियां गारंटी और जिम्मेवारी के साथ आपको बकरियां दे रहा हूं। और अच्छी गारंटी के साथ बकरियां लेनी है, अपना टाइम मत ज़ाय करें। आप आएँ मार्केट से, पाकिस्तान के जितने भी गोट फार्म है, जहाँ भी गोट फार्म है, अगर उनसे सस्ती बकरियां लेना चाहते हैं आप सीधा यूसुफ भाई से रब्ता करें। अगर आप बकरियों के बारे में बिल्कुल नहीं जानते, आप पहचान कर लें बकरियों की पहचान क्या होती है। ये बकरियों की पहचान है मेरे दोस्त, आपको लालच नहीं देता, आपको मेरे भाई गलत बात नहीं करता, सीधी बात बताता हूँ। सीधी बात में ये होता है जानवर जलते और सेल हो जाता है, लेने वाला फार्मिंग करने वाला खुश होता है, कहता है वाकई यूसुफ भाई आप लें या ना लें, हमारे साथ आपने अच्छी बात की है, अच्छी इन्फॉर्मेशन दी है। लेना देना नसीब की बात होती है। अगर बड़ा बिजनेस कारोबार करना चाहते हैं आपके लिए बहुत ज़बरदस्त लाट है। और मैं आपको ये बता दूं सबसे पहले कितना टाइम की गब्बन है, कम से कम मेरे दोस्त 3.5 महीने, कम से कम। इंशाल्लाह मेरे भाई डेढ़ महीने के अंदर 2 महीने के अंदर सारी की सारी सूप पड़ेंगे। अगर 40 बकरी है ना, 40 बकरी का आप हिसाब लगाए, अगर इससे हट के बच्चे देना कम से कम 100 बच्चा बन जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें बहुत ही फ़ायदा है मेरे दोस्त, ये इनमें बड़ा फ़ायदा है। आप अगर मालूमात लेना चाहते हैं बकरियों के बारे में, आप हमसे राय लें, आप हमसे पूछें हमने कौन सी बकरियां लेने हैं। मेरे भाई ये बकरियां वो हैं जो पाकिस्तान में किसी भी इलाके में कहीं भी आप सूबे में पालना चाहते हैं, बेफिक्र होकर आप इन बकरियों को पाल सकते हैं, कोई मुश्किल वाली बात नहीं है। अगर आप कहते हैं यार हम बिज़नेस करेंगे, आप सोच रहे हैं, आप सोचते रहेंगे, कब से सोच रहे हैं, आप फिर कामयाब बिल्कुल नहीं है। क्योंकि जो बंदा फील्ड में आता है ना, जो सोचता है वो इंशाल्लाह वो पूरी करे ना, वो बंदा कामयाब है। अगर आप दोस्त आप भाई ना बड़ी सोचें रखते हैं, बड़ा बिजनेस करना चाहते हैं, आप मेरे भाई इंतज़ार किस चीज़ की कर रहे हैं। अगर बड़े सोचों वाला जो बंदा होता है वो कामयाब जल्दी होता है, वो जल्दी तरक्की में आ जाता है। जो छोटी सोचें रखता है ना, वो सोचता रहता है, वो कारोबार में भी और नहीं आ सकता। अगर आप मुनाफा बस कारोबार करना चाहते हैं ना, आपको इंशाल्लाह बड़े सस्ती बकरियां आपको दे रहा हूँ। ये बकरियां अगर फ़र्ज करें आप ये बकरियां ले रहे हैं ना, 6 महीने के अंदर ही अंदर मैं गारंटी और दावे के साथ कहता हूँ मेरे भाई तुम्हारे जितने पैसे लगे होंगे ना पहले के, वो तुम्हारे पैसे बाहर आ जाएंगे, उससे भी कई गुना आपके पास डबल क्या ट्रिपल बकरियां तुम्हारे पास मौजूद भी होंगी। वो बकरियां आप सेल भी कर लेंगे और जो ली हुई बकरियां आप सेल भी करते हैं। अच्छा आप कहते हैं यार हम बकरियां रख लें और इनके बकरे सेल कर दें, ये भी अच्छी बात है। आप ऐसा करें बकरियां जो है ना आप रख लें अपने पास, बकरे जो है ना वो कुर्बानी के लिए वो तैयार करके आप सेल करते रहें। इंशाल्लाह आप अगर 42 जानवर लेते हैं ना, 2 बकरे 40 बकरियां, कार्गो फ्री, पाकिस्तान किसी भी इलाके में लें कार्गो बिल्कुल फ्री होगी, कार्गो का मेरा खर्चा होगा। अगर आप लाट के हिसाब से ख़रीदेंगे तो, अगर आप कहते हैं 1 या 2 लेना चाहते हैं फिर उनका रेट
उनके मुताबिक आपको मिलेगा और वो कार्गो भी फ्री नहीं होगी और फिर उनका आपको कार्गो खर्चा आपको देना पड़ेगा मेरे भाई, क्योंकि लाट के हिसाब से मैं एक बड़ा रेट मुनासिब आपको दे रहा हूँ। जल्दी कॉल करें, इंशाल्लाह खुश नसीब तैयार बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह मिलें। ऐसे बच्चों वाली बकरियां कितने की होती है? बच्चों वाली बकरी 80,000 90,000 लाख रुपए की होती है, क्योंकि 3 to 4 जानवर वो होते हैं। अगर 3-4 जानवर लेने ना आप लाख कीमत मेरे भाई आप सुन लें। अगर आप दोस्त क्या करते हैं, बिजनेस कारोबार करना चाहते हैं, आप दोस्त क्या कहते हैं यार हम चलो यूसुफ भाई हम बकरियां आपसे लेते हैं, क्या आप हमारी सपोर्ट करेंगे, हमारी बकरियां सेल करा देंगे? जी मेरे भाई बिल्कुल आपकी बकरियां सेल करा दूंगा, कोई मसला नहीं है। आप अगर फार्मिंग में नहीं भी आना चाहते ना कोई मसला नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, आप बेफिक्र हो जाएं। अगर आप यहाँ कारोबार करना चाहते हैं, यहाँ से लेके आप अपने इलाके में भी ये बकरियां सेल कर सकते हैं, बिल्कुल तैयार। अगर एक बकरी आप लेते हैं ना मंडी से, वो आपको बकरी मिलते हैं 80,000 90,000 लाख रुपए की बकरी मिलती है, क्योंकि ये वो बकरियां जो पूरे पाकिस्तान में इनकी बकरियों की डिमांड है अल्हम्दुलिल्लाह। आज डिमांड सुन लें, डिमांड सिर्फ आपको 21 लाख रुपया, 42 जानवरों का 21 लाख रुपया आपको देना पड़ेगा, जिसमें कार्गो भी हमारी तरफ से होगी। अगर आप लेना चाहते हैं अभी टोकन बयाना लगवा के अभी बुक करवा लें, आपको 21 लाख में और 42 जानवर आपको मिलेगा। उम्मीद है मेरे दोस्त मैंने आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है आप मेरा यूट्यूब चैनल आप सब्सक्राइब करें, ताकि मजीद में आगे आपको वीडियो दिलचस्पी से आपको बना के दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे दोस्त, आप हमें देखिए इजाज़त। नेक्स्ट में इंशाल्लाह अपने दोस्तों को भाइयों को बहुत इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे।